आज मैं आपके लिए ओप्पो का लेटेस्ट फोन लाया हूं जिसको देखकर आप भी कहेंगे वाओ। चलिए फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और इसके फीचर्स को जानते हैं। 4700 mAh का बैटरी हा, 6.75 इंचेस का लार्ज स्क्रीन के साथ 120 हर्ट्ज HD10 प्लस OLED डिस्प्ले है। बैक में 50 मेगापिक्सल का मैन कैमरा है। फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का कैमरा है। स्नैपड्रैगन 8 प्लस जेन 1 चिप का यूज किया गया है। फिंगरप्रिंट सेंसर है। मोबाइल में 16 GB रैम 256 GB इंटरनल स्टोरेज दिया गया है। मोबाइल का नाम ओप्पो Reno 10 Pro Plus है। मोबाइल का प्राइस 45,990 है।